हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस एल्जिन एलएस सिरप के बारे में। तो आप इस वीडियो को अंतिम तक जरूर देखें ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी मिल सके। और अगर आप इस चैनल के ऊपर पहली बार आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल का बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जानेंगे कि ये कौन सी ब्रांड की बनाई हुई प्रोडक्ट है, इसकी एमआरपी क्या है, इसके अंदर कौन कौन से मोलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया है, इसके बारे में फिर जानेंगे इसके यूज के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप अंतिम तक जरूर देखें। तो फ्रेंड्स, ये जो एल्जिन एलएस सिरप है ये सैल्यूट केयर की बनाई हुई एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। और इसकी प्राइस की बात अगर हम करें तो इसकी प्राइस 72 रुपीज़ है। और इसके अंदर के मोलिक्यूल की बात करें तो इसके अंदर आपको 3 प्रकार के मोलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया है। पहला है लिवोसाल्बुटामोल, दूसरा है एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और तीसरा है गॉनिफेंसन। तो यहाँ पे अगर इस मोलिक्यूल की मात्रा को आप देखें तो यहाँ पे लिवोसाल्बुटामोल 1 mg और एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg और गॉनिफेंसन यहाँ पे 50 mg का इस्तेमाल किया गया है पर 5 ml में। यानी कि 5 ml इस्तेमाल करते हैं तो इसकी मोलिक्यूल की मात्रा इतनी आपके शरीर के अंदर में जाती है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। ये शुगर फ्री भी है, तो अगर आप मधुमेह पेशेंट है यानी कि शुगर पेशेंट है तो भी आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका जो टेस्ट है वो मिक्स फ्रूट फ्लेवर में है, जो कि बहुत ही बढ़िया टेस्ट माना जाता है। तो इस प्रकार से अगर आपको सर्दी खांसी जैसी समस्या रहती है, अगर आपको दमे वाली खांसी की समस्या रहती है तो वहाँ पे ये सिरप बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करती है, क्योंकि इसमें लिवोसाल्बुटामोल मिलाया गया है जो कि दमे वाली खांसी में बहुत ही जल्द रिलीफ पहुंचाता है। और एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड कफ को बाहर निकालता है। तो इस प्रकार से अगर आपको दमे वाली खांसी होती है और कफ वाली तो वहाँ पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करती है। और ये जो सिरप है ये 100 ml के पैक में है और ये मोनो कार्टून पैक में आती है। तो आइए देखते हैं कि इसके अंदर की सिरप किस प्रकार की है। तो यहाँ पे मैं आपको कार्टून खोलकर दिखा देना चाहता हूँ। तो इस प्रकार की इसके अंदर सिरप है जो कि बहुत ही बढ़िया है। और यहाँ पे अगर इस सिरप की रिजल्ट की बात करें तो ये बहुत ही बढ़िया ढंग से रिजल्ट देती है। अगर आपको किसी भी प्रकार की गले में खराश जैसी समस्या होती है और खास करके अगर आपको दमे वाली खांसी होती है तो वहाँ पे अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही बढ़िया ढंग से ये सिरप काम करती है। और इस सिरप के साथ आप जरूर कोशिश करें कि आप एंटीबायोटिक के रूप में एजिथ्रोमाइसिन का इस्तेमाल करें, तो उससे आपकी जो खांसी की समस्या होती है, दमे वाली खांसी की समस्या होती है, तो वो जल्द से जल्द ठीक हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि इसका इस्तेमाल हमें कितने टाइम करना चाहिए। तो जब भी आप इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो आप अपने डॉक्टर की सलाह भी एक बार जरूर ले लें ताकि आपको किसी प्रकार की कोई भी समस्या ना हो। लेकिन फिर भी मैं इसका डोज बता देना चाहता हूँ। तो आप जब भी इसका इस्तेमाल करें तो 10 ml 3 टाइम आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर में प्लास्टिक की एक कवर दी गई है, एक ढक्कन दी गई है। यहाँ पे आपको 10 ml दिया भी गया है। तो आप 10 ml इसका इस्तेमाल 3 टाइम कर सकते हैं, 3 से 4 टाइम। और जब भी आप इस सिरप का इस्तेमाल करें तो आप ध्यान रखें कि इस सिरप के इस्तेमाल के बाद कम से कम 30 मिनट तक पानी का इस्तेमाल न करें, जिससे कि ये फेफड़ों में अच्छी ढंग से काम कर सके। तो इस प्रकार से आपको इसका इस्तेमाल करना है। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि इस एल्जिन एलएस सिरप के इस्तेमाल के बाद हमें क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं और आपको घबराहट जैसी समस्या आती है तो आप इस सिरप का इस्तेमाल तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर के सलाह के बाद ही फिर से आप इसका इस्तेमाल करें। तो फ्रेंड्स, ये था एल्जिन एलएस सिरप के बारे में एक छोटी सी जानकारी। मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों को इसकी जानकारी पहुँच सके। और फ्रेंड्स, इस वीडियो को अंतिम तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।